ओके तो बस अभी जैसे आप अपने व्हाट्सअप को ओपन करके गए आप अभी किसी को भी वॉइस नोट रिकॉर्ड करके सेंड कर रहे होगे तो बस यहाँ पे आपको आवाज़ सुनाई नहीं दे रही होगी। गैस जैसे आप अभी इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके कोई भी पे वॉइस नोट रिकॉर्ड कर रहे होगे, जैसे मैं आपको भी करके दिखाता हूँ। इस वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे और गैस जैसे आप अभी इस वाले ऑप्शन में क्लिक करके अपनी आवाज़ को रिकॉर्ड कर रहे होगे। गैस रिकॉर्ड करने के बाद भी जैसे गैस आप इसे सेंड करते होगे, गैस सेंड करने के बाद जैसे आप इसे चला के देखते होगे तो गैस यहाँ पे आपको आवाज़ नहीं आ रही होगी। मैं आपको अभी चला के भी दिखाता हूँ। सो गस आप यहाँ पे देखें तो गस आप कोई भी आवाज़ नहीं आ रही है, ठीक है। तो गस अगर आपके व्हाट्सएप में भी ये वाली प्रॉब्लम आ रही है तो गस आप इसे पूरी तरीके से कैसे ठीक कर सकते हो आज की इस वीडियो में आपको बहुत सिंपल तरीके से बताने वाला हूँ। गैस आपको अपनी नई सेटिंग्स के बारे में बताने वाला हूँ। अगर आप इस वाली वीडियो को शुरू से लेके बिल्कुल लास्ट तक गस पूरा देख लोगे तो गस आपकी ये वाली प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। तो गस आपको वीडियो कहीं पर भी स्किप नहीं करना है, गैस बिल्कुल नई तरीके से बताने वाला हूँ। तो गस इसके लिए करना क्या है, गैस सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है। गाइस मैं आपको पे और भी सेटिंग के बारे में बताने वाला हूँ, ठीक है। तो बिल्कुल ध्यान से देखना। गाइस ओपन करने के बाद अब देखो यहाँ पे आपको ऐप वाला ऑप्शन क्लिक करना है, ये जो दिख रहा है, ठीक है, ये वाला। सो उस यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपका भी मैनेज ऐप्स वाला ऑप्शन क्लिक करना है, ये जो दिख रहा है। अभी गैस आपके फ़ोन में जितने सारे एप्लीकेशन आप डाउनलोड करके रखे होंगे यहाँ पे आपको सारे देखने के लिए मिल जाएंगे। सो बस आपको क्या करना है, आपको व्हाट्सअप को ढूंढना है, ठीक है। तो बस यहाँ पे देखेंगे आप यहाँ पे देख तो कैसे व्हाट्सअप आ चुका है, तो बस आपको पे क्लिक कर देना है, ठीक है। ढूंढने के बाद अब देखो सबसे पहले क्या करना है, गाइज आपको पे इस वाला ऑप्शन क्लिक करना है, ये जो दिख रहा है, ठीक है, ये वाला। सो मैं आपको भी दिखा दूंगा। आपको भी इस पे ऐसे करके क्लिक करना है, यहाँ से आपको ओके वाला ऑप्शन क्लिक करना है, ये जो दिख रहा है। गाइज सबसे पहले आपको फोर्स स्टॉप करना है, ठीक है। फोर्स स्टॉप करने के बाद अभी क्या करना है, देखो यहाँ से आपको क्लियर डाटा वाला ऑप्शन क्लिक करना है, ये जो दिख रहा है। गाइज सबके फ़ोन में थोड़ा अलग अलग होता है, आपके फ़ोन में स्टोरेज के नाम से भी हो सकता है। सो बस आपको इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद अब देखो क्या करना है, यहाँ से आपको क्लियर कैसी वाला ऑप्शन क्लिक करना है, ये जो दिख रहा है, ठीक है, ये वाला। गाइज आपको भी क्लियर डाटा बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आप अभी क्लियर डाटा करोगे तो बस आपका भी सारी चैट डिलीट हो जाएंगे। तो बस आपको भी क्लियर कैसे करना है, ठीक है, ये वाला ही करना है। तो बस आप पे क्लिक करेंगे, यहाँ से आपको ओके वाला ऑप्शन क्लिक करना है। गाइज इतना काम करने के बाद अभी क्या करना है, देखो यहाँ से आपको इस वाला ऑप्शन क्लिक करना है, ये जो दिख रहा है। अब गाइज अगर आपको पे ये वाली सेटिंग देखने के लिए नहीं मिलती है फिर क्या करना है वो भी बताऊंगा, ठीक है, बिल्कुल ध्यान से देखना। सो बस अभी आपको पे इस वाला ऑप्शन क्लिक करना है, ठीक है, परमिशन वाला ऑप्शन क्लिक करना है। गाइज यहाँ पे आपको सारी परमिशन देखने के लिए मिल जाते हैं। अब देखो क्या करना है, नीचे की साइड आना है। गाइज आप यहाँ पे देख सकते हो, गाइज यहाँ पे ये वाली परमिशन बंद है। आपको क्या करना है, आपको ऐसे क्लिक करना है, यहाँ से आपको अलाउ कर देना है। जितनी सारी परमिशन है आपको सब पे क्लिक करना है और आपको पे अलाउ कर देना है, ठीक है, ऐसे करके। सो आप यहाँ पे देख सकते हो, गाइज यहाँ पे हो चुका है। गाइस परमिशन अलाउ करने के बाद अभी क्या करना है, जो सबसे ज़्यादा मेन काम है, आपको यहाँ से बिल्कुल बैक करना है, ठीक है। गाइस आप यहाँ पे अपने फ़ोन के प्ले स्टोर को ओपन करना है। सो यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे करेंगे ओपन। आप देखो इस सर्च वाला ऑप्शन क्लिक करना है, सबसे नीचे जो दिख रहा है, ठीक है, ये वाला। सो यहाँ पे क्लिक करेंगे, आपको सर्च वाला ऑप्शन क्लिक करना है। गाइस यहाँ पे आपको टाइप करना है व्हाट्सअप, ठीक है। सो आप व्हाट्सअप टाइप करेंगे, फिर आपको पे सर्च वाला ऑप्शन क्लिक करना है। गाइस आपको पे ये देखना है, अगर आपके व्हाट्सअप यहाँ पे अपडेट आ रहा है तो गाइस आपको पे अपडेट जरूर से कर लेना है, ठीक है। गाइस अपडेट करने के बाद गाइस मेरा व्हाट्सअप यहाँ पे पहले से अपडेट है, ठीक है, तो गाइस आपको पे अपडेट जरूर से कर लेना है। अपडेट करने के बाद अभी क्या करना है, जो सबसे ज़्यादा मेन काम है, जिससे गाइस आपकी ये वाली प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी। गाइस आपको अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करना है, ठीक है। आपको अपने फ़ोन को एक बार बंद करना है। गाइस बंद करने के बाद स्विच ऑफ करने के बाद आपका पे गाइस 10 सेकंड के बाद फिर से ऑन करना है। जैसे आप पे ऑन करोगे गाइस आपकी ये वाली प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी। गाइस मेरे पास भी यहाँ पे ये वाली प्रॉब्लम आई थी, मैंने गाइस यहाँ पे सेम ऐसे करके इस वाली प्रॉब्लम को सॉल्व कर लिया है। गाइस अगर आपको यहाँ पे ये वाली वीडियो फिर भी समझ में नहीं आई है तो गाइस इस वाली वीडियो को एक बार और शुरू से लेकर बिल्कुल लास्ट देखो। गाइस ये वाली वीडियो 100% काम करती है। सो गाइस अगर आपको वीडियो चली गई तो इस वीडियो को लाइक जरूर से कर देना और गाइस ऐसे और वीडियोस के लिए इस वाले चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर से कर देना। इस वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर से बता देना।